वृक्ष अपना मित्र। जी हाँ, अगर वृक्ष ना होते, पेड़ पौधे ना होते, तो ये जो धरती है ये धरती भी ना कहलाती, ना हम होते, ना आप होते, ना ये कविता होती। फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक बहुत अच्छी कविता। कविता का शीर्षक है वृक्ष अपना मित्र। कवि है आयुष्मान यूएस गढ़पाले। आइए सुनते हैं। पेड़ पौधे हरियाली, पेड़ पौधे हरियाली, देते हमको खुशहाली। पेड़ पौधे हरियाली देते हमको खुशहाली, गर्मी में ठंडक देती, ठंडी में बलिहारी। गर्मी में पेड़ों की छांव में थके हारे पथिक विश्राम करते, गर्मी में पेड़ों की छांव में थके हारे पथिक विश्राम करते, चिड़िया पंछी जानवर सारे भरी दोपहरी में आराम फरमाते। गर्मी में पेड़ों की छांव में थके हारे पथिक विश्राम करते, चिड़िया पंछी जानवर सारे भरी दोपहरी में आराम फरमाते। बरसात में किसान डंडा बल्ली हल गाड़ी बनाते, बरसात में किसान डंडा बल्ली हल गाड़ी बनाते, पत्तों की उसकी झोपड़ी राहत बचाव करते। फल फूल अन्न औषधि सब कुछ मिलती, फल फूल अन्न औषधि सब कुछ मिलती, बीजों से पुनरुत्पादन करते ही जाते। प्राणवायु देते हमको, प्राणवायु देते हमको कार्बन वायु लेकर, प्राणवायु देते हमको कार्बन वायु लेकर, पर्यावरण का संतुलन रखते जीव जंतु बचाकर, पर्यावरण का संतुलन रखते जीव जंतु बचाकर। अपनी जड़ों से माटी का क्षरण होने नहीं देते, अपनी जड़ों से माटी का क्षरण होने नहीं देते, जल सिंचन अधिक कर वाष्प उड़ने नहीं देते, जल सिंचन अधिक कर वाष्प उड़ने नहीं देते। पेड़ों के हर चीज का है अनमोल उपयोग, पेड़ों के हर चीज का है अनमोल उपयोग, जो जाने वो सोचे मूर्ख करे दुरुपयोग। पेड़ों के हर चीज का है अनमोल उपयोग, जो जाने वो सोचे मूर्ख करे दुरुपयोग। जल जंगल जमीन, जल जंगल जमीन को हमको बचाना है, जल जंगल जमीन को हमको बचाना है, वृक्षारोपण करके पर्यावरण बचाना है। रक्षण करना इनका है अपनी जिम्मेदारी, रक्षण करना इनका है अपनी जिम्मेदारी, अगर भूल गए तो बस होगी बर्बादी, अगर भूल गए तो बस होगी बर्बादी। फ्रेंड्स, अपने जीवन में एक वृक्ष जरूर लगाइए और उसे छोटे से बड़ा होते हुए देखिए। एक दिन वो आपको छाया देगा, फल देगा, फूल देगा और इस पर्यावरण की रक्षा भी करेगा। धन्यवाद ऐसी अच्छी कविताएं सुनने के लिए। देखते रहिए हमारा चैनल, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई कविता के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।